नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना एबी सर एलडीसी बनों पे आपका स्वागत करता हूँ। तो आज अपना फिफ्थ लेक्चर है अपने राजस्थान हाई कोर्ट की एफिशिएंसी टेस्ट के ऊपर जो सीरीज स्टार्ट की है, तो इसके बारे में आप अपने कंटिन्यू करेंगे। तो आइए देखते हैं। आज अपने दोस्तों एडिटिंग ग्रुप के बारे में पढ़ेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट। ऐसे मान लो क्वेश्चन आएगा ही आएगा, वेरी इंपॉर्टेंट ये अपना क्लास रहेगी आज। तो बिना देरी के शुरू करते हैं। मैं आपको बारे में बताऊंगा। जैसे अपने से एडिटिंग ग्रुप के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है, इसमें क्या कर सकते हैं, कोई भी वर्ड है उसको अपने फाइंड कर सकते हैं, को किसी भी वर्ड को किसी वर्ड से रिप्लेस कर सकते हैं, और कोई भी अपना है जो स्पेशल जैसे वर्ड आपको बताए कि जैसे किसी भी पैराग्राफ के अंदर कोई भी वर्ड है स्पेशल, उसी वर्ड को बोल्ड करना, इटैलिक करना आदि कर सकते हैं। तो इसकी जो पूरी जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ, हम स्टार्ट कर लेते हैं अपने। जैसे कि अपना क्वेश्चन पूछा जाएगा दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ कि जितने भी ऐसे देंगे आपको, जितने भी ट्विटर वर्ड है इनको अपने को क्या करना है दोस्तों, हाईलाइट करना है, या इनको क्या करना है दोस्तों, बोल्ड करना है। तो कैसे करेंगे, एक शब्द दे देंगे एग्जैक्टली, ठीक है। जैसे दे देंगे जितने भी राम है उनको सेलेक्ट करके और उनको बोल्ड करना है। जितने भी सीता वर्ड है, या आप अपना नाम ले लीजिए, कुछ भी एक एग्जैक्टली वर्ड देंगे, उनको क्या करना है, बोल्ड करना है। तो अपने यहाँ स्टार्ट करते हैं कि मैं ट्विटर क्वेश्चन है अपना कि जितने भी ट्विटर शब्द हैं उनको क्या करना है, बोल्ड करना है। तो कैसे बोल्ड करेंगे दोस्तों, मैं यहाँ ये ऑप्शन देखिए, यहाँ है फाइंड, यहाँ है रिप्लेस एंड ये सिलेक्ट। अपना काम होगा फाइंड में जाना, लेकिन यहाँ से फाइंड में नहीं, इसने रिप्लेस पे क्लिक किया। रिप्लेस में ये देखो तीन ऑप्शन आ रहे हैं दोस्तों, फाइंड, रिप्लेस एंड गो टू। ठीक है, तो अब अपने को फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है अपने को, क्वेश्चन में दिया होगा कि ट्विटर को अपना फेसबुक में चेंज करना है। तो क्या फाइंड करना है, ट्विटर फाइंड करना पड़ेगा, ट्विटर के लिए बताया गया है। तो मैं यहाँ जाऊंगा और मैं फाइंड करूंगा ट्विटर। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ आपको क्या ध्यान रखना है। अब जैसे फाइंड इन में जाना है, फिर ओके, फाइंड इन में जाना है, और फाइंड इन में जाने के बाद मेन डॉक्यूमेंट में सिलेक्ट करना है। ठीक है दोस्तों, अब एक और चीज, सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको ध्यान रखना है। सर्च ऑप्शन में फाइंड होल वर्ड्स ओनली, मतलब एग्जैक्टली जहां ट्विटर लिखा हुआ है वो सिलेक्ट होगा। अगर मैं ट्विटर लिखूं और ट्विटर के साथ ट्विटर इज कनेक्ट है ट्विटर से, तो ट्विटर फिर वहां भी सिलेक्ट होगा। अपने को एग्जैक्ट वो फाइंड होल वर्ड ओनली करना है, तो यहाँ क्लिक करना है अपने को, ठीक है, ताकि सिर्फ ट्विटर सिलेक्ट हो। ट्विटर के साथ अगर ट्विटर और कहीं लिखा हुआ है और उसके साथ कुछ लिखा हुआ है तो वो भी सिलेक्ट ना हो, ओनली ट्विटर शब्द ही सिलेक्ट हो। इसलिए फाइंड होल वर्ड ओनली करना आपको। इसके बाद क्या करेंगे, इसको क्लोज करेंगे। क्लोज करते ही अब ये आप देखिए दोस्तों, जितने भी ट्विटर है ना अपने, वो सिलेक्ट हो गए हैं। यहाँ देख सकते हैं आप आसानी से। क्वेश्चन था जितने भी ट्विटर हैं उनको क्या करना है दोस्तों, बोल्ड करना है। तो अब आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, सिलेक्ट तो है ही ये ट्विटर, यहाँ से आप बोल्ड कर दो। एक क्वेश्चन खत्म। अगर आपको बोले कि जितने भी ट्विटर है उनको बोल्ड इटैलिक करना है, तो आप सेम यहीं से प्रोसेस ही रहेगा। इसके बाद आप इसको यहाँ से इटैलिक भी कर सकते हो। क्वेश्चन दे दे कि उसको अंडरलाइन करो, तो अंडरलाइन कर सकते हो। ये जितने भी है अंडरलाइन हो गए। ठीक है दोस्तों, कंसेप्ट एक ही है। क्या करना है, रिप्लेस एंड फाइंड में जाना है, वहां से फाइंड करना है क्या जो आपको वर्ड बताया जाए। जैसे ही क्लिक करोगे तो क्या होगा कि वो सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद जो आपको इफेक्ट बताए, इसको बोल्ड करना है, अंडरलाइन करना है, या इटैलिक करना है, जो आपको बोले वो आप आसानी से कर सकते हो। कितने भी क्वेश्चन बना लो इस पे, ऐसे तो है नहीं कि इस पे तो चाहे 10 क्वेश्चन बना लो कि इसको हाईलाइट करना है। तो दोस्तों फिर जितने भी ट्विटर है वर्ड है, जैसे क्वेश्चन ले लो, जितने भी ट्विटर है उनको हाईलाइट करना है। तो सेम टू सेम वैसे गए, रिप्लेस एंड फाइंड में फाइंड किया और यहाँ से फिर हाईलाइट कर दिया। तो ये देखो दोस्तों, ये ट्विटर जितने भी है ये हाईलाइट हो गए हैं। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार और देख लो। ठीक है दोस्तों, जैसे मैं कुछ वर्ड ले लेता हूँ कि ये दे है, तो दे को मैं ले लेता हूँ, है ना।
तो या मैं कुछ अपनी तरफ से लिख लेता हूँ, जैसे राम मैं लिख लेता हूँ राधा। ठीक है, मैं लिख लेता हूँ दोस्तों, यहाँ भी लिख लिया मैंने और यहाँ लिख लेता हूँ। ठीक है, और यहाँ लिख लेता हूँ दोस्तों बीच में। ठीक है, अब देखिए, जितने भी राधा हैं उनको क्या करना है अपनी को, वापस बता रहा हूँ, यही रिपीट कर रहा हूँ कि जितने भी राधा हैं उनको क्या करना है कि उनको अंडरलाइन करना है। जितने भी राधा है उनको अंडरलाइन करना है और फॉन्ट साइज जो करना है वो 15 करना है। ठीक है, तो कैसे करेंगे, जितने भी राधा हैं उनको अंडरलाइन करना है और फॉन्ट साइज 15 करना है। दोस्तों शुरुआत में जाएंगे अपने, ठीक है ना, डॉक्यूमेंट की, अपने को क्या करना है, रिप्लेस करना है। यहाँ शुरुआत में चले गए पहले ताकि पूरा डॉक्यूमेंट सेलेक्ट हो, रिप्लेस में चला जाना है। रिप्लेस में फाइंड में जाना है दोस्तों। फाइंड में अब मेरे को, इसको तो मैं क्लियर कर देता हूँ बैक स्पेस से। मेरे को राधा वर्ड सेलेक्ट करना है और राधा पर अप्लाई करना है। उसका राधा का फॉन्ट साइज जो है 15 करना है, 15 करना है और उसी को क्या करना है, उसी को अंडरलाइन करना है। तो मैं पहले राधा वर्ड सेलेक्ट कर लूंगा दोस्तों। मेरे को इस पूरे डॉक्यूमेंट में क्या ढूंढना है, फाइंड करना है राधा। राधा को, राधा लिखा मैंने कीबोर्ड से और फाइंड इन में मेन डॉक्यूमेंट किया दोस्तों। और ये जरूर ध्यान रखना, फाइंड होल वर्ड्स ओनली करना है आपको हर बार। ओके, फाइंड होल वर्ड्स ओनली कर लिए, फिर फाइंड फाइंड इन में क्या करना है बेटा दोस्तों, मेन डॉक्यूमेंट करना है। जैसे मेन डॉक्यूमेंट करेंगे ये क्या बता रहे हैं यहाँ देखिए, वर्ड फाउंड 3 आइटम मैचिंग दिस क्राइटेरिया। 3 अपने वर्ड आ गए हैं राधा, 3 ही लिखे थे ना दोस्तों, यहाँ से क्लोज कर देना। ये देखो राधा राधा राधा, ये राधा सिलेक्ट हो गई। अब मुझे क्या करना है दोस्तों, अब मुझे फॉन्ट साइज करना है 15। 15 फॉन्ट साइज करना है दोस्तों और अंडरलाइन करना था दोस्तों। तो अंडरलाइन करना मैंने आपको बताया हुआ है कि अंडरलाइन कैसे करते हैं। ठीक है, ये सिलेक्ट हो गया है वहां से, और वर्ड्स ओनली अंडरलाइन आप यहाँ से कर दो। अब देखिए आप, ये आप देख सकते हो कि राधा राधा के नीचे अंडरलाइन हो गया है। ठीक है, और जो आप हाईलाइट करना था, सॉरी बोल्ड करना था, तो वो बोल्ड भी हो गया था। ठीक है, कुल मिला के बात ये है, जो भी आपको बताया जाए वो आप, जो भी वर्ड आपको दे वो फाइंड रिप्लेस एंड फाइंड में जाके यहाँ से फाइंड कर लो आप। ये रिप्लेस है, यहाँ से फाइंड है। और फाइंड करने के बाद फाइंड होल वर्ड पे जाना है और फाइंड इन करके, फाइंड इन में क्या करना है, मेन डॉक्यूमेंट करना है और जो अप्लाई करने को बोले वहां फॉर्मेट से अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है, अब एक क्वेश्चन बनता है कि जितने भी राधा वर्ड है उनको आप जो कन्वर्ट कीजिए कृष्णा में। ठीक है, तो कैसे करेंगे दोस्तों, यही है, रिप्लेसमेंट फाइंड में जाओ। पहले तो अपने क्या कर, अब क्या करना है, पहले तो अपने फाइंड कर रहे थे, अब रिप्लेस करना है राधा को, तो रिप्लेस में जाएंगे, सेलेक्ट करेंगे, यहाँ लिखेंगे राधा। राधा लिखा हुआ है दोस्तों। अच्छा, राधा को किस में रिप्लेस करना है दोस्तों, राधा को रिप्लेस करना है कृष्णा में। तो राधा को कृष्णा में रिप्लेस करना है दोस्तों, कृष्णा में रिप्लेस करना है। तो क्या करेंगे, फाइंड वर्ड में राधा रिप्लेस विद किसके द्वारा, तो कृष्णा, कृष्णा में रिप्लेस करना है। ठीक है दोस्तों, और फाइंड होल वर्ड्स ओनली करके क्लिक और रिप्लेस ऑल कर दीजिए दोस्तों। ठीक है, तो अब क्या हुआ, यहाँ लिखा हुआ है वर्ड हैज कंप्लीटेड सर्च फॉर डॉक्यूमेंट एंड हैज मेट 3 रिप्लेसमेंट। तो 3 रिप्लेसमेंट 3 बार आधा लिखा हुआ था ना, ओके कर दो इसको और इसको कर दो क्लोज। तो आप दोबारा देख सकते हैं, ये देखिए दोस्तों, जहां जहां भी इसने राधा लिखा हुआ था ये देखिए राधा इसमें चेंज हो गया कृष्णा में, ये राधा चेंज हो गया कृष्णा में और ये राधा चेंज हो गया कृष्णा में। ठीक है दोस्तों, तो आप देख सकते हो कि
ये क्वेश्चन पूछा ही जाता है कि आपको दे देगा कि कोई भी वर्ड दे देगा, उसको इसमें सेकंड इसमें चेंज करना है, राधा को कृष्णा में चेंज करना है, जितने भी कंपनी वर्ड है उनको आप जो है कोई भी वर्ड ले लीजिए, कंपनी है उसको आप जैसे मोर में चेंज करना है या वीडियोस को प्लेबैक में चेंज करना है, कुछ भी देगा आपको, तो आप रिप्लेस में जाके और जो मैंने आपको तरीका बताया है आप बार बार रिपीट देखिए, आपको समझ में आए तो, और खुद प्रैक्टिस कीजिए दोस्तों, खुद प्रैक्टिस करोगे तभी बात बनेगी, ऐसी नहीं बनेगी ओनली वीडियो देख के। ठीक है दोस्तों, तो अपने आगे चलते हैं। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसमें रिप्लेस फाइंड का आता है इसमें, और रिप्लेस का जो है वो आता है, सबसे इम्पोर्टेंट ये है। ठीक है, उसमें मैंने आपको बता ही दिया है। और एक आता है जैसे दोस्तों साइज का, मैंने बता दिया साइज चेंज करने का। ठीक है, और ऐसे कहा जाता है कि जैसे कोई भी लाइन दे देगा उसको अंडरलाइन करना है, तो आपको दे देगा कि फिफ्थ लाइन को अंडरलाइन कीजिए या सेवंथ लाइन को अंडरलाइन कीजिए, तो सेवंथ लाइन कैसे ढूंढोगे? ऐसे नहीं ढूंढोगे कि एक दो तीन चार, ऐसे खुद नहीं गिनोगे। क्या करोगे दोस्तों? रिप्लेस एंड फाइंड में गए, यहाँ गो टू में जाना है अपने को। आपको क्वेश्चन देगा कि फिफ्थ लाइन को आपको क्या करना है, फिफ्थ या सेवंथ कोई भी लाइन दे देगा उस लाइन को हाईलाइट करना है, उसी लाइन को अंडरलाइन करना है, उसी लाइन को बोल्ड करना है। तो कैसे ढूंढोगे? गो टू में जाओगे, गो टू में देखिए पेज सेक्शन लाइन, तो आपको क्या करना है, लाइन सेलेक्ट करना है, कौन सी लाइन पे जाना है। मान लो आपको सेवंथ लाइन पे जाना है, सेवंथ लाइन पे कोई भी चीज आपको अप्लाई करनी है, तो यहाँ 7 दबाओगे और गो टू कर दोगे। दोस्तों ये अपनी सेवंथ लाइन आ गई है, कर्सर ब्लिंक हो रहा है, तो अब इसको क्या करना है, चूज कर लेना है सेवंथ लाइन को। ठीक है, ये सेवंथ लाइन चूज हो गई। अब इसको क्या करना था, अंडरलाइन करना है तो अंडरलाइन कर दो, इसका फॉन्ट कलर चेंज करना है तो कलर चेंज कर दो, जो भी आपको बताया जाए। ठीक है, अब ये क्या है, सातवीं लाइन है, आपको एक एक नहीं गिननी की, 1 2 3 4 5 6 7 ऐसे नहीं गिनना, आपको जो बताया गया है मैं बता रहा हूँ कि फाइंड में गए, रिप्लेस एंड फाइंड में गए, वहां से गो टू में गए, गो टू से लाइन सेलेक्ट की, और जो भी फिर लाइन सेलेक्ट उसी लाइन पे आ जाएगा कर्सर, ब्लिंक करेगा, फिर उसको सिलेक्ट करके जो भी आपको इफेक्ट अप्लाई करने को बोले वो अप्लाई कर देना है। एक बार और देखिए, जैसे मेरे को जो 15th लाइन है उसको क्या करना है, उसको हाईलाइट करना है ग्रीन कलर से, येलो कलर से, ग्रीन कलर से, जो भी आपको बोले आप सिलेक्ट कर सकते हो। मैं दोबारा बता रहा हूँ, आपको बोलेगा कि 15th जो लाइन है उसको कलर हाईलाइट कीजिए कोई भी कलर से, तो मैं क्या करूंगा दोस्तों, रिप्लेस एंड इसमें गया, फाइंड में मैं गया, गो टू में, मुझे लाइन सेलेक्ट करनी है, लाइन सेलेक्ट की, कौन सी लाइन, 15वीं लाइन बताया है, 15th लाइन, 15 लाइन में जाके गो टू कर दूंगा। अब ये इसको क्लोज किया, तो अब ये कर्सर कहाँ है, ये 15वीं लाइन पे आ गया दोस्तों। अब मैं यहाँ सेलेक्ट कर लूंगा, जैसे मैंने आपको बताया, आपने पिछली वीडियो नहीं देखी तो आप जाके देखिए, सीरीज से धीरे धीरे चलोगे तो दोस्तों सब समझ आएगा, शुरू से देखिएगा वीडियो। इस 15वीं लाइन पे कर्सर आ गया है, इसको मुझे हाईलाइट करना है, इसको मुझे हाईलाइट करना है ग्रीन कलर से, तो मैं ग्रीन कलर से हाईलाइट कर देता हूँ, तो ये 15वीं लाइन है दोस्तों जो कि ग्रीन कलर से हाईलाइट हो गई है। ठीक है दोस्तों, तो आज अपने एडिटिंग ग्रुप के बारे में पढ़ा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन मैंने आज आपको कराए हैं, इनमें से आना ही आना है दोस्तों, एक बार फिर आप ट्राई कीजिए, कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में दीजिए मेरे को लिख के, ताकि मैं आपको आगे उनका सोल्यूशन दे सकूं। थैंक यू दोस्तों।